जी कैसे बेटा? मैम अच्छे हैं। अच्छा है। तो जो अपनी एक्टिविटीज हो रही है इसमें मजा आ रहा है? यस मैम। कितना का? मैम बहुत। अच्छा, तो आज अपने जो एक्टिविटी करने जा रहे हैं ना, वो अपनी एक्टिविटी है साबुन और पानी के साथ अपने को खेलना। यस मैम। खेलोगे? यस मैम। साबुन को पहले अपने पानी में उसको साथ घोला, फिर उसके अपने जाग बनाई, जाग को अपने कब उसको उड़ाना है। मजा आएगा? यस तो मैम। फिर उड़ाओ बेटा, देखो मजा लेके। देख वही पर। हाँ आएगा, देखो आएगा मजा। वेरी गुड। तो पानी और अपने को साबुन के साथ खेला तो मजा आया? यस मैम। कितना का? मैम बहुत। बहुत। वेरी गुड। तो फिर क्लैपिंग हो जाए आपकी।